Hi. Subscribe to my channel if you love cooking. And also press the bell icon so you can get latest videos notifications for free. Thank you. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, हैवाफियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, आबाद रखे, सबकी मुश्किल परेशानियों को हल फरमाए, आमीन सुम आमीन। आज मैं बनाने जा रही हूँ जी बारबेक्यू स्टिक्स, और ये बहुत ही मज़ेदार चिकन स्टिक्स बनेंगी, स्पाइसी चिकन स्टिक्स बनेंगी और बटर के अंदर बनेंगी सॉसी, ठीक है। और सबसे पहले मैंने इसके अंदर डाला है जी पैन के अंदर तकरीबन 3 टीस्पून जो है बटर डाला है, और ये घर का बना हुआ बटर है। अब इसके अंदर जाएगा मेल्ट करके, इसके अंदर चला जाएगा जी जवे जो है बारीक कटे हुए लहसुन के, और उनको कर लिया जाएगा हल्का हल्का फ्राई। और ये जाने लगे हैं जी गार्लिक। अब हल्का हल्का इसको फ्राई कर लूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसके अंदर चलेगी है जी ग्रीन चिली बारीक कटी हुई 2 अदद, और इसको भी हल्का हल्का सा फ्राई कर लेना है। ये एक बड़ी टमाटो है, इसको मैंने 4 पीसेस में काट के इनके अंदर से बीज वगैरह निकाल लिए थे, और इसको भी मैं थोड़ा सा गरम फ्राई करूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 टीस्पून इसके अंदर चला गया जी नमक, 1 टीस्पून ब्लैक पेपर, हाफ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, ये चला गया जी सूखा धनिया और गरम मसाला, और सोया सॉस चला गया इसके अंदर। अब चला जाएगा जी इसके अंदर सौंफ पाउडर,
छोटे कट दी रहे ना मैंने अभी तक गल बताना पर नहीं कहाँ कहाँ से लोग उसके दो आ जाते हैं। बल्ले तेरे बल्ले हाँ तेरे सदके। किसको चिंग्स को चिकन को नहीं चिकन को नहीं डालना। हाँ दो और क्या ये देना सुना बोल ये तो छोटा है। अब इसका जो है पेस्ट तकरीबन बन चुका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसके अंदर चली गई है जी 3 टीस्पून क्रीम, और या किसी भी कंपनी की यूज़ कर सकते हैं। आप जिस कंपनी की यूज़ करते हैं आपको अच्छी लगती है आप यूज़ कर सकते हैं। बस इसके साथ इसका क्रीमी जो है मिक्सचर होना चाहिए, और बहुत ही मज़े का ये बनेगा इसका सॉस। चिकन का मैं स्टिक्स का सॉस तैयार कर रही हूँ। ये इसके अंदर चला गया जी 2 टीस्पून केचप, हाँ जी बहुत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी चिकन को मैरिनेट करने लगी हैं। चिकन के अंदर बोनलेस के अंदर क्यूब्स हैं, इसके छोटे छोटे बने हुए। इनके अंदर लेमन जूस गया है सबसे पहले, और ये मेरे हस्बैंड मेरी हेल्प कर रहे थे। और जी ये तवे के ऊपर बटर को डाला है और इसको मेल्ट करके जो है पूरे तवे पे फैलाया है सबसे पहले, ताकि ये सारी साइडों पे इसका जो है टेस्ट बरकरार रहे। और साथ अब इसकी चीज़ें दूसरी मैरिनेट करते हैं इसके अंदर डाल के। इसके अंदर डाला है जी ब्लैक पेपर, और चिकन के अंदर डाला है जी सॉल्ट, और हल्की सी जो है सूखा धनिया, और चुटकी के बराबर लाल मिर्च पाउडर डाला था। और जो कि इसका हमने बना के रखा है उधर सॉस, ये उसी के अंदर अब इंशाल्लाह पकेगी। ये स्टिक्स पे लगा रही थी मैं चिकन, और ये देख सकते हैं आप लोग कि चिकन वाइट हो चुके। जो लेमन के जूस के अंदर ये थोड़ी देर जो डिप रही है
इसकी वजह से इसमें बहुत ही चिकन सॉफ्ट हो जाती है और अब सॉफ्टी हो चुकी है। अब ये स्टिक्स पे लगेगी, रेडी हो रही है ये तवे पे जाने के लिए। और अभी आप खुद देखते जाइए, मैं थक चुकी हूँ ना बोल के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये चली गई हैं स्टिक्स तवे पे। और इसलिए अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा और कमेंट करना तो मुमकिन ही नहीं कि आप भूलें। प्लीज़ मुझे बताइएगा कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं कि नहीं। और अगर आप मेरी जो है स्टिक्स को ट्राई कर रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी आपको मेरी वीडियोस और मेरी रेसिपी, ताकि मैं और मेहनत करूँ आप लोगों के लिए और नई वीडियो लाऊँ और अच्छी सी रेसिपीज लेके आप लोगों के लिए हाजिर हूँ मैं। तो जी ये हल्की सी गोल्डन चिकन हो रही है और ये जो है सारा जो उसका सॉस था बनाया मैंने वो सारा इसके ऊपर ऐड कर दिया है। और अब इसके अंदर ये थोड़ी देर के लिए पकेगी चिकन और फिर आप खुद देखते जाइए साथ। और बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही थी। अब मैं वैसे बता नहीं सकती, बस इतना कह सकती हूँ कि मज़े की थी खुशबू बहुत ही, और टेस्ट माशाल्लाह बहुत कमाल का था। और जब आप लोग बनाएंगे और तारीफ़ के बगैर घर वाले नहीं रखेंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह पाक आप सब के हाथों में ज़ायका अता फरमाए ज़्यादा से ज़्यादा, और जितने में औलाद हैं अल्लाह पाक सबकी झोलियाँ भरे और जितने बेघर हैं अल्लाह पाक सबको अपने घर अता फरमाए, आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये राइस जो है सिंपल बॉईल करके मैंने रखे थे, नमक डाला था इनके अंदर पानी के अंदर और हल्का सा सिरका और चावल जो है भिगो के रखे थे वो डाल दिए थे और बॉईल कर लिए थे बस। अच्छा भी ये थोड़ा सा जो है वो रह गया था दिखाने का, तो फिर मैंने आगे करके वीडियो कर दी थी ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि किस तरह से मैंने इसको ऊपर जो है किया था डाला था। और मिक्स कर लिया था इसके अंदर मैंने इसको। चलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, आप सबकी जायज़ ख्वाजात पूरी फरमाए। अल्लाह मियाँ आप सबको अपनी हिफाजत में रखे। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।